सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को सबसे पहले वीडियो अपडेट पाने के लिए। देखिए दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा ये इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जो कि सूचना सा है कि आपकी जो एग्जाम हुई थी इन्फॉर्मेटिक असिस्टेंट की सीधी भर्ती 2018 उसके जो संशोधित परिणाम है उसके जारी होने के संबंध में यह नोटिस है। देखिए इसमें लिखा गया है कि बोर्ड द्वारा सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग के लिए राजस्थान कंप्यूटर सूचना सहायक एवं अधीनस्थ सेवा नियम 1992 राजस्थान अनुसूचित क्षेत्र अधीनस्थ मंत्रालय चतुर्थ श्रेणी सीधी भर्ती की जो एग्जाम हुई थी 2014 के अंतर्गत उन सूचना सहायक के लिए 1302 गैर अनुसूचित पदों उनमें से 1165 गैर अनुसूचित थे और अनुसूचित क्षेत्र के 137 पदों के ऊपर अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन है वो आमंत्रित किए गए थे। बाद में देखिए आगे इसमें लिखा गया है कि बोर्ड के द्वारा सूचना सहायक सीधी भर्ती जो परीक्षा है उसका आयोजन 12 मई 2018 को इसका आयोजन है वो करवाया गया था। इसका जो परिणाम है वो 26 जुलाई 2018 को जारी कर दिया गया था। बाद में देखिए आगे इसमें जो परीक्षा में जो सेट ई है उसके प्रश्न पत्र का मूल्यांकन है वो त्रुटिपूर्ण पाया गया, जिसके कारण परिणाम है वो संशोधित किया जा रहा है। अब देखिए इसका जो परिणाम है वो संशोधित किया जा रहा है उसके बारे में अपन बात करें तो देखिए गैर अनुसूचित क्षेत्र के जो भी अभ्यर्थी हैं उनमें देखिए पूर्व में सफल अभ्यर्थियों के अतिरिक्त निम्न अभ्यर्थियों को भी द्वितीय चरण हेतु सफल घोषित किया गया है। यानी कि ये जो रोल नंबर दिए गए हैं आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इन रोल नंबर का। इन अभ्यर्थियों को फिर से पास किया गया है। फर्स्ट लिस्ट में जिस भी कैंडिडेट को पास किया गया था उसके अतिरिक्त इन कैंडिडेट को और पास किया गया है सूचना सहायक 2018 के एग्जाम में, तो इनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे देखिए पूर्व में सफल घोषित किंतु वर्तमान संशोधन के पश्चात जो असफल घोषित, यानी पहले तो इनको सफल घोषित कर दिया गया था और बाद में एक कैंडिडेट ऐसा भी है जिसको असफल घोषित किया गया है। देखिए इसकी कट ऑफ की अगर अपन बात करें तो देखिए इसकी कट ऑफ के लिए मैंने आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड भी करवा दिया था। इसकी कट ऑफ है वो इतनी रही है। देखिए जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ रही है वो 66.90 रही है। फीमेल कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो भी सेम रही है। और देखिए विडो की जो कट ऑफ है वो इस तरीके से आप अलग अलग देख सकते हैं। एससी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो जनरल कैटेगरी की आप देख सकते हैं 59.44 रही है। फीमेल कैटेगरी की 55.24 रही है। ये विडो की कोई भी कट ऑफ नहीं रही है। डाइवर्स की जो कट ऑफ वो 37.06। इसी तरीके से एसटी कैटेगरी की आप कट ऑफ है वो भी आप वीडियो को पॉज करके यहाँ पर देख सकते हैं। आगे देखिए यहाँ पर एमबीसी की कट ऑफ है वो भी दी गई है। सहरिया जनजाति है उसकी कट ऑफ है वो भी आप इस तरीके से देख सकते हैं। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है उसकी कट ऑफ है वो भी आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। देखिए अनुसूचित क्षेत्र के जो रोल नंबर है उसमें भी एक कैंडिडेट ऐसे हैं जिसको सफल घोषित किया गया है, पहले इनको असफल घोषित किया गया था। देखिए इसकी जो कट ऑफ है अनुसूचित क्षेत्र के लिए वो भी आप इस तरीके से वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ है इसमें 65 रही है। एससी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो जनरल की इसमें 53 रही है। एसटी कैटेगरी के लिए इसमें मेल कैंडिडेट है उनके लिए 35.21% जो नंबर है वो इसमें रही है। आगे देखिए हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी दे रखा है। अब देखिए अपन बात करते हैं कि 2018 में जो सूचना सहायक की जो एग्जाम हुई है उसके फेज सेकंड से रिलेटेड यानी जो टंकण भाग है टाइपिंग टेस्ट है उससे रिलेटेड नोटिफिकेशन है वो भी जारी किया गया है, उसकी बात करते हैं अपन। तो देखिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा यह नोटिस भी जारी किया गया है। ये 12 सितंबर 2018 को यह नोटिस है ये जारी किया गया था। 12 सितंबर को यह विज्ञप्ति जारी की गई। इसमें लिखा हुआ है कि सूचना सहायक सीधी भर्ती एग्जाम 2018 का जो फेज सेकंड है द्वितीय भाग है टंकण गति परीक्षण, यानी कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसके बारे में इसमें लिखा गया है। देखिए इसमें सूचना दी गई है कि सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग 2018 के लिए बोर्ड के द्वारा सूचना सहायक सीधी भर्ती एग्जाम 2018 के लिए 12 मई को इसके एग्जाम का आयोजन कराया गया था। बाद देखिए 26 जुलाई को इसका रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया था। इसका जो संशोधित परिणाम है वो 11 सितंबर को जारी किया गया है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया है। बाद में देखिए द्वितीय भाग आधारित जो टंकण गति परीक्षण है उसके लिए अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। इन अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि द्वितीय भाग यानी कि फेज सेकंड में जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा टंकण गति परीक्षक होगा वो दिनांक 5 अक्टूबर 2018 को प्रातः 9 बजे से सायंकाल 6 बजे के मध्य में 4 पारियों में जयपुर जिले में निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर इसका सूचना है वो आयोजित करवाई जाएगी। यानी कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है सूचना सहायक का 2018 की भर्ती का वो 5 अक्टूबर को होगा और सुबह 9 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक जयपुर में चलेगा 4 पारियों में। मान देखिए अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र बोर्ड के द्वारा कंप्यूटर उपलब्ध करवाया जाएगा। किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा हेतु स्वयं का कीबोर्ड है वो लाना वर्जित है, यानी कि आपको बोर्ड के द्वारा यहाँ पर कंप्यूटर सिस्टम है वो वहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाएगा। आपको स्वयं का कीबोर्ड है वो नहीं लेके जाना है। अब जो अभ्यर्थी है परीक्षा केंद्र पर अपना प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र है वो एक जो फोटो मूल पहचान पत्र है वो आधार कार्ड लेकर आपको जाना है। इस तरीके से ये नॉर्मल जो चीजें होती हैं एग्जाम देने के लिए वो आपको लेकर जानी है। इसके अलावा देखिए इस परीक्षा के संबंध में अभ्यर्थियों को सूचनार्थ ये विस्तृत दिशा निर्देश है। मॉक टेस्ट ट्रायल बोर्ड की कीबोर्ड एवं पृथक से उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। अभ्यर्थी इनका अध्ययन अवश्य कर ले। नवीनतम तथा अद्यतन जानकारी के लिए अभ्यर्थी विभाग की वेबसाइट
जो rsmssb.rajasthan.gov.in इस पर जाकर अवलोकन कर सकते हैं। तो देखिए इस वैकेंसी से रिलेटेड या और भी अगर कोई नोटिफिकेशन जारी किया जाता है तो उसके लिए भी आपको सूचना प्रोवाइड करवा दी जाएगी। इसलिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके।